पहले आके तो नहीं फिर ठीक है थोड़ा फिर बंदे की फिर रोटी खानी देसी घी होगा मैं क्या तू दे होना चाहिए वो पूरा कर के हो मैं ना मेरा ला दे विचार के मैं तो पता नहीं मैं कल करो साफ के दिन के जल्दी मन के जल्दी से जल्दी मिर्चा डब्बे बनाइए वो फिर दिल्ली में दे के बनानियाँ तक बाहर नहीं तक लसन ਵਿੱਚ ਹੀ ਪਾ ਲੈ ਮਿਰਚਾਂ ਹਰੀਆਂ ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੰਢੀ ਸੀ ਝੋਨਾ ਮੱਕੀ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਹੀ ਲੈਣੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਆ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈਗੇ ਬਾਹਰ ਗੱਡੀ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਹਾਤੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਕੀ ਕਰੀਏ ਤੇ ਡਰਾਈਵਰ ਰੱਖੇ ਆ ਸਾਡੀ ਜੇ ਕੋਈ ਸਰਵਿਸ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ तो उत्तर हो गए तो बात को वोट या लगा के आप इलेक्शन नहीं सोचती ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਹੁਣ ਰਹਿਣਾ नहीं वो नहीं होना वो तो ओदी एक भी आए रिश्ता तबा रिश्ता तब मैं बन लेंदी ना कोई ते अपनी फर्जी करदे हाँ मैं तो तेज सोचन नाल सानू भी पता सी कि इन्हां ने कुछ करना ही कभी तकिया ही नहीं मैं सोच के मैं पर की झाड़ लिया ढीले लगा के यार ते पराली फिर उठो सी आप लाए 400 का तेल वो नहीं लगानी उत्थे जिद्दन रोटियां पकाउण गईयां ते आस रह गया बड़ बड़ करना चाहिए जी मेरे टीचर पता लग गया कहना इन्होंने मां की गल करना वो छड्डिया लद्दी असी सारा
मसाला और चम्मच कितने छिड़का दें थोड़ा ही और डालें धनिया का दें बस बस गरम मसाला है मेथी